अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज हमारे पास मोबाइल आया है, नोकिया का मोबाइल है 105। तो इसका फ़ोल्ड ये चार्ज नहीं कर रहा। तो चलिए इसको खोल के चेक करते हैं इसका क्या फ़ोल्ड है। तो जो नट्स है जो हमने खोल लिए हैं, हम मोबाइल को ओपन करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जो हमारा जो जैक है चार्जिंग वाला वो निकला हुआ है, बिल्कुल ही बोर्ड के ऊपर नहीं है। तो चलिए पॉइंट्स जो है वॉश करते हैं, शोल्डिंग करते हैं, उसके बाद हम न्यू जैक लगाएंगे अपना। तो हम लोग पहले जो है एलसीडी निकाल के जो कीपैड है उसके साथ चिपका देंगे टेप के साथ। जैक लगाते हैं। पॉइंट्स वॉश कर लिए हमने, अब इनको शोल्डिंग करेंगे। तो आप लोग देख सकते हो जो हमारे पॉइंट्स थे वो शोल्ड हो गए हैं। तो जो हमारा जैक है उसको शोल्ड कर लेंगे पहले। पासवर्ड बताओ ना इसको यार। तो अब हम जी जैक लगाएंगे।
अगर उनको छोड़ दिया तो हमने जैक लगा लिया जी। अब जैक के जो बैक साइड वाले पॉइंट्स हैं उनको शोल्ड करेंगे। उसके बाद जी हम चेक करते हैं कि हमारा जैक जो हमने लगाया है कि उसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। तो आप लोग देख सकते हो हमने जो जैक के बैक साइड वाले पॉइंट्स से उनको शोल्ड कर लिए। तो अभी हम इसको जो है ना चेक करेंगे पहले पावर केबल पे लगा के। हमारा करंट जो है आ रहा है, अब इसको बैटरी पे लगा के चेक करते हैं। तो ये वाली जो बैटरी है हमारी चार्ज नहीं है। तो जो बैटरी कनेक्टर है उसमें करंट जो आ रहा है, लेकिन ये बैटरी चार्ज नहीं है। तो हम जो है ना इसको पावर सप्लाई पे चेक करते हैं। तो हमने पावर सप्लाई लगाई है। तो ये जो हमारा जैक है ये पावर सप्लाई पे भी पावर नहीं ले रहे हैं। तो हम ऐसा करते हैं कि दूसरी बैटरी जो है वो लगा के चेक करते हैं। कभी भी ऐसा मसला होता है कि जैक के अंदर करंट आ रहा है लेकिन ये कि शो नहीं कर रहा, तो बैटरी है या बैटरी चेंज करके देख लिया करें। अभी हमने दूसरी बैटरी ले ली है, इस पे चेक करते हैं। तो आप लोग देख सकते हो हमारी दूसरी बैटरी जो है इस पे हो रहा है। हमारी वीडियो